एक तुहानू गाइस नवी चीज़ दिखाना, ये ना टूटी ऑयल पाया समोक वाला आप चेक कर लिया। पूरा धुआं ही धुआं हो जाना। वाइट समोक कहते हैं इनू। ਤੇ फुल वीडियो गिल ब्रांड चैनल ਤੇ जाओ, सारे भी देखो ਤੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿੱਦਾਂ ਕਿੱਦਾਂ ਕੀ ਕਰਨੇ ਪੈਂਦਾ, ਇਹਦੇ ਲਈ ਪ੍ਰੋਸੈਸ ਕੀ ਆ। ਸੋ ਗਾइस इस चैनल ਨਾਲ जुड़े रहो, मिलांगे यूट्यूब चैनल ਤੇ। बाय बाय, टेक केयर।